देखो बच्चों, हमारे पास देखो कितने सारे खिलौने हैं। देखो जेसीबी भी है, लेकिन पुलिस की गाड़ी को क्यों घेर रखी है इनने। देखो कितने सारे खिलौने हैं, लेकिन पुलिस की गाड़ी को इन्होंने घेर रखा है। देखो कितनी सारी गाड़ी है, पुलिस गाड़ी को घेर रखा है इन्होंने। देखो अब पुलिस की गाड़ी टक्कर मारेगी, ये देखो टक्कर मार रही है पुलिस गाड़ी से। ये देखो ट्रैक्टर की टक्कर मार दी, देखो जेसीबी के। अब जेसीबी की भी मारेगी ये टक्कर। ये देखो ये मार दिया। देखो ओ ये ट्रैक्टर क्या लेने आया है यहाँ पे। ओ ये तो हाथी को बैठा के ले जाएगा कहाँ पे। ओ हाथी को बैठाएंगे, लेकिन किससे बैठाएंगे ये। ओ जेसीबी से बैठाएंगे। देखो ओ जेसीबी। ओ अगले बकेट से नहीं बैठाएंगे, पीछे पीछे वाले बकेट से बैठाएंगे इसको। देखो ये देखो बकेट बकेट जेसीबी आ गया। बकेट ये आ गया। देखो ये जेसीबी है। और ये देखो हाथी को कैसे बैठाते हैं। ये देखो हाथी को बैठा रहे हैं। ये देखो ओ ये तो बैठा कि नहीं आ रहा है। ये देखो ओ ये गिर गया हाथी। ओ लाइक कर दो आप हाथी के लिए एक। ये देखो हाथी कैसे गिर रहा है। ओ ये तो उठ रहा भी नहीं है। ओ बैठा भी दिया इसको तो जेसीबी ने। ओ ये खा लेके जा रहे हैं इस हाथी को जंगल में। ये जंगल में लेके जा रहे हैं शायद। ओ ये ट्रैक्टर सुपर ट्रैक्टर है ये तो। ये देखो कितना अच्छा। ओ ये तो कितनी बड़ी जेसीबी है। ये तो मैं लूंगा जेसीबी, फिर मिट्टी भरूंगा ट्रैक्टर में। ये देखो ओ ये तो हाथी राजा है। ये देखो हाथी राजा कैसे चलता है। ओ ये तो छोटा सा ट्रैक्टर है, ये तो नहीं लूंगा मैं। ये भी छोटा ट्रैक्टर है, ये भी नहीं लूंगा। ओ पुलिस की गाड़ी है, ये तो पकड़ के ले जाएगी हमको। ये देखो पुलिस की गाड़ी। ओ ओ ये तो ट्रेन है, इसमें तो हम बैठ कर चलेंगे छुक छुक छुक। ओ ये तो छोटा ट्रैक्टर है। ओ ये कितने सारे खिलौने हैं हमारे पास, इतने सारे खिलौने हैं। तो आप हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।